डिलीवरी बॉय जब पिज्जा डिलीवरी देता है महिला वहीं पर जल्दी से पिज्जा को खाने लगती है। तभी उसकी पति उसको आवाज देता है। वो महिला खाना न खाकर भाग जाती है। उसकी पति आकर देखता है कि पिज्जा डिलीवरी बॉय सामने है। तभी वो उसकी पत्नी को बोलता है कि ये पिज्जा किसने ऑर्डर की है और मैं तुम्हें मना किया था कि बाहर की चीजें न खाने को। तब उसकी पत्नी झूठ बोलती है कि मैंने ये पिज्जा ऑर्डर नहीं की, वो डिलीवरी वाला गलती से यहाँ आ गया है। वो उस महिला की मुंह चेक करता है और बोलता है कि मेरा बच्चा तुम्हारे कोख में है, तुम बाहर की चीजें नहीं खाओगी। अगर तुमने बाहर की चीजें खाई तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। उसके बाद वो पिज्जा बॉय के पास जाता है और बोलता है कि मुझे पिज्जा बॉक्स खोल के दिखाओ। पर वो डिलीवरी बॉय ये करने से मना करता है और उसकी पति उसे वहां से भगा देता है और पत्नी को बोलता है कि अगर तुमने पिज्जा खाई तो मैं तुम्हें घर से निकल दूंगा। ये बोल के वो बाहर चला जाता है। तभी पिज्जा डिलीवरी बॉय वापस आता है। आगे क्या हुआ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिए।